सवाल का कौन सी चीज है लड़कियां साल में एक बार लेना चाहती है? ए पर्स, बी कपड़े, सी राखी, डी लेटर। आपका सही जवाब है सी राखी। दूसरा सवाल, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? अब 1350 ग्राम, बी 1230 ग्राम, सी 1100 ग्राम, डी 1500 ग्राम। आपका सही जवाब है ए 1350 ग्राम। तीसरा सवाल, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए थे? ए 1857 ईस्वी में, बी 1799 ईस्वी में, सी 1793 ईस्वी में, डी 1769 ईस्वी में। आपका सही जवाब है बी 1799 ईस्वी में। चौथा सवाल, भारत का छोटा ताजमहल किसे कहते हैं? ए लाल किला को, बी कुतुब मीनार को, सी दिल्ली के मकबरे को, डी चार मीनार। आपका सही जवाब होगा सी दिल्ली के मकबरे को। पांचवा सवाल, उड़ने वाला सांप किस देश में पाया जाता है? ए भारत में, बी जापान में, सी चीन में, डी अफ्रीका में। आपका सही जवाब है ए भारत। छठवां सवाल, कौन सा जानवर 3 साल तक खड़ा रह सकता है? ए गाय, बी घोड़ा, सी शेर, डी बंदर। आपका सही जवाब है बी घोड़ा। 7वां सवाल, कौन सा जानवर है जो आसमान की ओर नहीं देख सकता है? ए घोड़ा, बी जिराफ, सी भैंस, डी सुअर। आपका सही जवाब है डी सुअर। 8वां सवाल, डेटॉल साबुन किस देश की कंपनी है? ए चीन, बी इंग्लैंड, सी कोरिया, डी भारत। आपका सही जवाब है बी इंग्लैंड। 9वां सवाल, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? ए सहारा, बी थार, सी कालाहा, डी गोभी। आपका सही जवाब है ए सहारा। 10वां सवाल, संसार का सबसे बड़ा कछुआ कहां पाया जाता है? ए भारत, बी श्रीलंका, सी जापान, डी ऑस्ट्रेलिया। आपका सही जवाब है डी ऑस्ट्रेलिया। 11वां सवाल, किस देश को 1000 झीलों की भूमि कहा जाता है? ए थाईलैंड, बी जर्मनी, सी फिनलैंड, डी भारत। आपका सही जवाब है सी फिनलैंड। 12वां सवाल, डॉट सबसे अधिक डाकघर किस देश में है?
ए भारत, बी फ्रांस, सी जापान, डी चीन। आपका सही जवाब है ए भारत। 13वां सवाल है, कौन सा जानवर बच्चों की तरह रोता है? ए कुत्ता, बी कंगारू, सी बिल्ली, डी भालू। आपका सही जवाब है डी भालू। 14वां सवाल है, कौन सा पक्षी पेड़ पर नहीं बैठता है? ए तोता, बी कोयल, सी टिटोनी, डी मोर। आपका सही जवाब है सी टिटोनी। 15वां सवाल है, वह ऐसा कौन सा चीज है जो लड़कियां के अंदर घुस जाए तो चीखे आवाज आती है? ए पेनिस, बी चिट्ठी, सी बाल, डी कांटा। आपका सही जवाब है सी बाल। ऐसे ही सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।